So our first video have reached 1K views. अरे तो क्या हालत है आप लोग की? इस कुणाल के बाद से ना लोग सुन कर पागल होंगे। मतलब लोग इतना भाई उसका बाद में ऐसा क्या है भाई वो छोड़ना लड़की पागल हो रहा है। चलिए देखते हैं हम क्या उसका बाद में क्या है। You got a nice house, sir. Thank you. You're enjoying. Guys, क्या हो रहा है? Hi, sir. Enjoy कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? Of course. Meet my daughter, Neha, Kunal, Hi. Rohit, Hi. Amit. Nice perfume, Kunal. Thank you, sir. Hey, what's happening? Nice perfume. बट बैंचो ये बुड्ढा कुणाल के छाती को देखकर भाई सूंघता है और इतना हॉर्नी बन जाता है ना बैंचो भाई। इसके पाद को ना नाइस परफ्यूम कहते हैं भाई। बोसुर की क्या हो रहा है यार, मतलब अरे भाई उतना है तो उसकी गांड सूंघ, तब तुम्हारी अक्ल ना ठिकाने पे आएगा। सही कह रहा हूँ। ये साला बोसुरी के कुछ शर्म नहीं, पार्टी में पाद जोड़ रहे हैं भाई। अपने पाद से बदबूदार पाद से लोगों को पागल बना रहा है। मतलब लोग हॉर्नी हो जाते हैं और उसे कहते हैं कि वाह नाइस परफ्यूम। वो पाद को भी नाइस परफ्यूम कहते हैं यार। मतलब ये लड़की देखो, ये लड़की इस जूते के पाद सूंघ कर ना इम्प्रेस हो गई और प्यार में अंधा हो गई यार। मतलब बेंच लड़की ना या लड़की के घर वाले को देखते हैं या लड़की अमीर घर के हो या हैंडसम हो, वो सब देखते हैं यार। मतलब इधर तो यार चूतिया बना रहे हैं यार। मतलब पाद छोड़कर यार बहुत आसान हो गया यार आजकल लड़की पटाने। मतलब यार अगर तुम लोग को लड़की पटाने जा रहे हैं ना तुम्हारे हाथ से, तो तुम कुणाल से मिलो भाई, ये समझाएगा कैसा पटाना है, कैसा पाद छोड़ना है, क्या क्या करना है भाई। वो भाई बस यार मैं स्पीचलेस हूँ यार। और गाली लेसी भी हूँ भाई, कुछ गाली आने रहे। आपके क्या पाद की खुशबू का राज क्या है फिर? मेरे खुशबू पाद का खुशबूदार रहस्य आज मैं खोलने जा रहा हूँ कि मैं सुबह उठते ही ना 20 किलो आलू पूरी खाता हूँ और दोपहर को 5 किलो आलू चाट खाता हूँ और शाम को ना 10 किलो आलू गांड से आता हूँ भाई। आलू गांड से ना मुझसे रह नहीं जाता, मैं खा ही लेता 10 किलो। और रात को तो 200 किलो आलू के चावल। मतलब वाह। इसीलिए आपके पाद इतने सुगंधपूर्ण है। और बेटे थोड़े हमको भी सिखाना, हमारे वाले तो हमारे पाद से दूर भागते हैं। ओ सॉरी बेटा, कभी कभी वो निकल जाते हैं मतलब कई बार भी। डैडी आपने क्या किया, बहुत बदबू हो रहा है। सॉरी बेटे, वो अभी ना 5 किलो आलू का करा है वो। हाँ अंकल, वो कभी कभी हो जाते हैं लाइक हाँ, लेकिन उसको सुगंध नहीं कहते, उसको बदबू कहते हैं। सॉरी बेटा, कभी कभी हो जाता है। डैड भी ना। हेलो। हाँ फिल्म देखने आए हैं हम लोग। हाय। Hi. What a pleasant surprise. नाइस टू सी यू। How are you? मम्मा बहुत स्ट्रिक्ट है सो जस्ट। मम्मा। दिस इज माय फ्रेंड कुणाल। Hello. हाय आंटी आप लोग कौन? मीनाक्षी यू कैन कॉल मी मीनाक्षी Popcorn? नो थैंक यू ही इज गेटिंग इट Hello sir. बैंचोत ये क्या हो रहा है बोसुड़ी के? मतलब यार ऐसे खुशी हो रहे हैं आंटी जी। मतलब इसके पाद ना सुनकर आंटी जी ने पूरा फ्लैट हो गए यार, प्यार में अंधा हो गए। आंटी जी भी को पटा लिया। वाह भाई वाह कुणाल भाई, ये साला हरामी गांडू है ना, मूवी थिएटर तक भी नहीं छोड़ा भाई। उधर अपने पाद छोड़कर ना आंटी को भी पटा लिया। और ये साला बुड्ढा जितना दिखने में शरीफ है ना उतना है नहीं, क्योंकि भाई तुम लोग ही देखो भाई ये कुणाल का पाद से इतना हॉर्नी हो रहा है ना। मतलब ये कुणाल का छाती समझकर भाई पॉपकॉर्न के बकेट को निचोड़ रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही गाइस। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय। अब